नेक्स्ट 3 डे से कंटिन्यू व्लॉग कर रहा हूँ, मतलब कि 3 दिन के बाद मैंने कैमरा पकड़ा है। अभी सीन ऐसा है कि हमारे टीवी का रिचार्ज खत्म हो चुका था, तो मैं ढूंढ रहा था अच्छा एक रिचार्ज, और मेरे को मिला एयरटेल एक्सट्रीम। वो करता है बेसिकली करता ये है कि अभी जस्ट मैंने लगा ही दिया अपने हमारी टीवी पे, जस्ट इसका बॉक्स अनबॉक्सिंग करते हैं, अनबॉक्सिंग को ही कि अभी क्या दिखाने वाले हैं। तो ये है मेरा एक्सट्रीम, एंड्रॉइड फीचर नहीं होते हैं, तो क्या करता है एक्सट्रीम पूरा एंड्रॉइड कर देता है टीवी को। तो बेसिकली हमारा टीवी एंड्रॉइड नहीं था, खाली एलसीडी था, तो अभी एंड्रॉइड हो चुका है। तो मैंने वाईफाई कनेक्ट कर रखा है। अभी सारे फीचर गूगल प्ले स्टोर सब आपको इसमें मिलेगा। और बेसिकली उसका रिमोट देखो कितना प्यारा है, देख रहे हो भाई। यहाँ से आप यूट्यूब पे जा सकते हो, यहाँ से आप नेक्स्ट प्ले पे जा सकते हो, यहाँ पे होम बटन है, यहाँ पे गूगल का एक फीचर मिलता है आपको। ऐसे पेस्ट करोगे जो भी बोल रहा हो तो यहाँ पे शो, मतलब कि जो बोलोगे आप यहाँ पे आ जाएगा फटक से। तो ये रिमोट है उसका डिजिटल पूरा, और मेरे को बहुत अच्छा लगा क्योंकि जिन लोगों का डब्बा टीवी होता है तो एंड्रॉइड टीवी करता है, तो भाई और क्या चाहिए आपको, अच्छी बात है ना। तो हमें लगा रखा है, अभी देखो फोटो भी चेंज होता है। तो ये रहा है स्क्रीन। अभी इसमें कोई कार्ड बार लगता नहीं है, मेरा पुराना था पहले एयरटेल का ही था, उसमें कार्ड लगता है फिर रिचार्ज करना पड़ता है। तो उसका पूरा मतलब कि 1 साल का था, वो खत्म हुआ, आज खत्म हुआ। तो फिर हम ढूंढ रहे थे अच्छा वाला एक पैकिंग कि अच्छा मिला हमको। तो फाइनली हमको एक्सट्रीम मिला और हमारी टीवी एंड्रॉइड हो चुकी है। अभी उसमें सब हम देखते हैं क्या, अभी मेरे को पूरा आता नहीं अच्छी तरीके से, देखते हैं क्या क्या हम अंदर फीचर देखते हैं, आपको भी दिखाऊंगा क्या नई चीज़ अंदर। और मैंने वाईफाई कनेक्ट किया और भाई क्या नेट चल रहा है, अल्टीमेट एकदम चुम्मा नेट चल रहा है। तो फिलहाल देखो भाई यूट्यूब भी अंदर चलता है, और इसमें सारी मूवी देख सकते हो आप लोग। आपका रिचार्ज खत्म भी हो जाए फिर भी आप अपना हॉटस्पॉट कनेक्ट करके देख ही सकते हो। तो मेरे को ये बात बहुत अच्छी लगी एक्सट्रीम की। और एयरटेल वाले जो निकाला है चीज़ वो भाई एक नंबर है, मेरे को बहुत पसंद आई। किन किन के पास एक्सट्रीम है लगा हुआ और लगाना चाहते हो तो बेस्ट लेके लगा दो बिना पूछे हुए, क्योंकि भाई एकदम बेस्ट चॉइस है इसका। क्योंकि आपका डब्बा टीवी होता है फिर एंड्रॉइड करता है, तो भाई इससे बड़ी चीज़ होती क्या है। तो ऑब्वियसली आप लगा सकते हो इसको। मैंने अभी ट्राई किया है, अच्छा है। रिमोट भी बहुत अच्छा मेरे को लगा ये वाला, एकदम स्मूथ रिमोट है एंड्रॉइड वाला। देखो चलिए अभी मैं देखता हूँ उसके अंदर क्या क्या फीचर है, फिर मिलते हैं आपको सुबह। तो कल मैंने मास्क मंगाए थे फ्लिपकार्ट से, तो भाई 3 मास्क आए थे और ज़रूरी है उसको मंगाना क्योंकि मैं व्लॉग बनाने जाता हूँ हर जगह। तो भाई अभी वायरस बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है इंडिया के अंदर। दूसरे नंबर पे आ चुका है, पहले नंबर अमेरिका है। अभी क्वालिटी इसको और क्वालिटी कैसे आपको बताऊँगा अभी। तो कुछ ये रहा मास्क हमारा, देखो ब्लैक में है और ऊपर रबर की कोटिंग दे रखी है और वाइट कलर के पीछे है जस्ट। तो ये मेरे को अच्छा लगा क्योंकि ये बहुत हार्ड है, देखो बहुत हार्ड है। तो अभी इसको पहन के देखते हैं भाई मेरे पे फिट होता है कि और कैसा लगता है। ओके तो कल इस तरीका लग रहा है, अभी देख रहे हो तो भाई Day 2 2-3 दिन के बाद व्लॉग कर रहा हूँ कंटिन्यू। अभी सीन ऐसा है कि हम जा रहे हैं अपने टैंकर लेके, हमारा ट्रैक्टर लेके टैंकर का पानी भरने के लिए घर के लिए। ऑब्वियसली यहाँ पे पानी आता नहीं है तो हमें करना पड़ता है, ट्रैक्टर लेके जाना पड़ता है दहेज, और दहेज से पानी भर के लाना पड़ता है। यहाँ पे गाँव के अंदर सिस्टम होती है, पानी का कोई बंदोबस्त हो रहा नहीं कि आपको रेगुलर पानी आता रहे अपने घर के अंदर। तो हम टैंकर भरने के लिए जाएंगे पानी का, और देखना कितना एंजॉय करते हैं हम लोग, और आपको भी सारा सिखाऊँगा क्या क्या हम करते आगे। चलने वाला बच्चे, और अभी तो ब्लॉग कंटिन्यू आते रहेंगे, बीच 2-3 दिन की गैप हुई थी, अभी हो जाएगा रेगुलर वीडियो। ओके चलो चलते नीचे, आवाज़ आ रही है टैंक का साफ हो रहा है इसलिए। तो गाइस कुछ ऐसा लुक लग रहा है, अभी मैंने यहाँ से माउंट कर रखा है। तो चल अभी चलते हैं, देखते हैं कैसा एंगल मिलता है। मैंने सुपर वाइड एंगल कर रखा है अपने गोप्रो के अंदर, तो भाई वाइड एंगल देखना ही वाला है आप लोगों को। बहुत लाउड साउंड आएगा, ट्रैक्टर का नॉइस आएगा थोड़ा सा।
फाइनली गाइस हमारी लोकेशन पे हम पहुंच चुके हैं। अभी हमको यहाँ पे ट्रैक्टर का मेन पार्ट है, जो हमको जो मेन काम करना है उसका रिवेस बहुत डिफिकल्ट होता है हर ट्रैक्टर का, क्योंकि उसका सब टर्न है ना ऊँधा मतलब टर्न है ना वो सारे गलत लगते हैं। इस तरफ देखो, मैंने इस तरफ घुमाया तो अभी इस तरफ जाएगा, तो वहाँ पानी डालेंगे फटाफट और टैंकर को भरेंगे, फिर जाएंगे घर पे। चारों तरफ जगह देखना पड़ता है मेरे को, क्योंकि रिवेस बहुत खतरनाक चीज़ है ट्रैक्टर के लिए। तो अब देख रहे हो भाई क्या कहाँ कहाँ घूम रहा हूँ मैं। तो डिफिकल्ट होता है ट्रैक्टर का रिवेस लेना। ढक्कन खोलेंगे, पीछे थोड़ा आने देना चाहिए था। इसमें था अंदर, तो पानी आ गया। ओके, तो फाइनली डन है सेट, पानी भर चुका है, टैंकर हो चुका है फुल हमारा। चलते हैं घर पे सीधा। अभी टैंकर कैसा, अभी देखो सीन कैसा लग रहा है। वो बाद में तू बनाना, पहले इधर बना बाद में इधर बना, पहले इधर से चल, वो बाद में करना, तो पहले इधर से करना, पूरा शक्ति इधर चाहिए, इधर जगह नहीं है ना पूरा पूरा इधर हो गया, समझ गया। Hey, the baby mama fucking, I'm so quick to hit ignore. Boo-boo bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling